अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका दोस्त तस्वर रफ़ीक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल्लाह मोटर्स। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है मैं आप लोगों के लिए हर रोज़ एक नई टोयोटा हाइएस्ट लेके आता हूं। आज भी कुछ ऐसा ही है, मैं आपके लिए एक नई टोयोटा हाइएस्ट लेके आया हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खैर व आफ़ियत में रखे, अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। तो दोस्तों, जो मेरे इस चैनल पे न्यू है, सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हर रोज़ नई आने वाली वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके, ताकि आप किसी भी किस्म की गाड़ी ख़रीदने में देर ना करें और आप जल्दी से गाड़ी ख़रीद सकें। तो दोस्तों, मैं इस गाड़ी की मुकम्मल डिटेल शुरू से लेके एंड तक आपको बताऊंगा। आप लोगों ने वीडियो को स्किप नहीं करना, शुरू से लेके एंड तक आपने मुकम्मल वीडियो देखनी है ताकि किसी भी किस्म की कोई भी इंफॉर्मेशन आप मिस ना कर पाएँ। तो आइए दोस्तों, चलते हैं इस वीडियो की तरफ, इस टोयोटा हाइएस्ट की तरफ। इसके फ़ीचर्स, इसकी मुकम्मल इंफॉर्मेशन, मुकम्मल डिटेल से आपको आगाह करता जाऊं। सबसे पहले दोस्तों, आप लोग हाइएस्ट की लुक देखें। आपको साइड वाइज हाइएस्ट की लुक दिखाई जा रही है, बिल्कुल साफ़ सुथरी हालत, साफ़ सुथरी कंडीशन में। किसी भी किस्म की आपको कोई भी डेंटिंग पेंटिंग का काम नज़र नहीं आ रहा होगा। कोई भी किसी किस्म की स्क्रैचिंग नहीं है, किसी किस्म का कोई भी डेंटिंग पेंटिंग का काम नहीं हुआ। आपको अगर बैक साइड से दिखाई जाए तो देख सकते हैं, बिल्कुल चमकती हुई गाड़ी। फ्रंट साइड से आप देखें, बिल्कुल साफ़ सुथरी बम्पर इसका देख सकते हैं आप। अगर इसके फर्स्ट आगे वाला इसका जो हिस्सा है उसकी बात करें, ड्राइवर सीट वाला, तो देख सकते हैं साफ़ सुथरी हालत में मौजूद है। आपको एक दफ़ा फिर दिखाऊं, देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ सुथरी हालत में मौजूद है। ठीक है, अगर इसके इंजन की बात की जाए तो मैं आपको इसका इंजन दिखाता हूँ। आप देखिए, इसका इंजन बिल्कुल साफ़ सुथरी कंडीशन में है, बिल्कुल साफ़ सुथरी खस्ता हालत में मौजूद है। 10/10 कंडीशन में मौजूद है, किसी भी किस्म की कोई ख़राबी, कोई मसला नहीं है। इसकी सीलें बिल्कुल नई, बिल्कुल साफ़ सुथरी, किसी भी किस्म की कोई लीकेज नहीं है, 10/10 हालत में मौजूद है। तो दोस्तों, इस गाड़ी के मालिक का नंबर भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जितनी एक इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। जो इन्फॉर्मेशन मिस है वो मैं आपको इसका मालिक का नंबर दे दूंगा, आपने उससे मुकम्मल इन्फॉर्मेशन ले लेनी है। तो दोस्तों, आपके सामने ये पेट्रोल डीज़ल हाइएस्ट गाड़ी है। इस वक्त ये मौजूद है लाहौर में। जितने भी मेरे डीलर हज़रात, जितने भी मेरे दोस्त, जितने भी ख़रीदार हज़रात, जितने भी इसको चलाने वाले दोस्त लेना चाहते हैं, वो जल्दी से कांटेक्ट करें। मैं मालिक का नंबर शेयर करूंगा और इसमें किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन आपको मिस नहीं कर रहा। जितनी मेरे पास आपको बता रहा हूँ, और सबसे आला क्वालिटी इसमें ये है, आला बात ये आपको बताऊँ कि ये किस्तों पर भी ले सकते हैं। आपने पहले मंथ में 2 लाख एडवांस देना है। 2 लाख देने के बाद गाड़ी आपको मिल जाएगी। जब गाड़ी आपको मिल जाएगी, आप गाड़ी को चलाएंगे। आपने इसी गाड़ी में से कमा के अपनी किस्तें बना लेनी है। 30,000 पर मंथ, 50,000 पर मंथ, 25,000 पर मंथ। इस हिसाब से आपने फिर वो पैसे किस्तों में दे सकते हैं। कोई इतना बड़ा मसले वाली बात नहीं है। आपकी आसानी के लिए सारा कुछ आपको बता रहा हूँ। उम्मीद है कि ये जो गाड़ी, जितनी भी इंफॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर की है, ये गाड़ी आपको बहुत अच्छी और बहुत पसंद आएगी। इसके मालिक का नंबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, 09747033343। ठीक है, ये आप इससे कांटेक्ट करके गाड़ी की मुकम्मल बाकी की सूरत हाल, बाकी की डिटेल ले सकते हैं। जज़ाकल्लाह, अपना ख्याल रखिए।